और अब अगले दिन से ही दोनों सास बहू ठेले पर अंडा बिरयानी रखकर गर्मा गर्म अंडा बिरयानी बेचते हैं। आइए आइए, गर्मा गर्म अंडा बिरयानी खाइए। ऐसी अंडा बिरयानी आपने आज से पहले कहीं नहीं खाई होगी। सास बहू काफी देर तक लोगों को बोल बोल कर अपने अंडा बिरयानी के ठेले के पास बुलाती हैं, लेकिन कोई भी उनकी अंडा बिरयानी नहीं खाता। लगता है माँ जी कोई भी हमारी अंडा बिरयानी खाने के लिए नहीं आएगा। नहीं बहू, हम इतनी जल्दी हिम्मत नहीं हार सकते। अब घर की सारी जिम्मेदारी हम दोनों पर है, तो हमें हिम्मत रखनी होगी। इतना कहकर जयंती अब अपनी बहू के साथ लोगों को बुलाने लगती है। तभी उनके ठेले के पास एक आदमी आता है। आइए साहब, बताइए हाफ प्लेट लगाऊं या फुल प्लेट? हमारे यहाँ की अंडा बिरयानी बहुत अच्छी है। अच्छी होने से क्या होता है, बैठने की कोई जगह भी तो होनी चाहिए। अब मैं क्या बारिश में भी